कोटली बाड़पारा ये लोग हैं बैरवा के रास्ते सिवान को जाएगी। बहुत बड़ा है यह गाड़ी प्लेटफॉर्म संख्या 2 में खड़ी है। इसकी ठंडक बहुत है ठंडक बहुत है वो खुला नहीं है गाड़ी संख्या 2 में खड़ी है। लो नहीं दे रहा है आगे लो तो तोड़ ले सबकी बोतल